देखो मेरा जादू, देखो देखो 100 रुपये निकले, देखो 100 रुपये फिर से निकला। अरे ऐसे कैसे निकला, इसको मेरे को दे दो। नहीं मैं नहीं दूंगा। लो पैसे रखो, मेरे को इसको दे दो। नहीं इतने रुपए में नहीं दूंगा। ये लो मैं इतने सारे रुपए दे देती हूँ, लेकिन अब दे दो मेरे को। चलो ठीक है ले जाओ, लेकिन इसमें एक लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करके जाओ। देखो ठीक है अम्मी मैं लेके जाती हूँ। अभी मैं भी देखती हूँ कैसे पैसे निकल रहे थे। अरे अभी क्यों नहीं निकल रहे पैसे? अरे इसमें तो मैप ही निकल रही है, मेरे को बेवकूफ़ बना दिया।